भाई सभी की एक ही रिक्वायरमेंट रहती है कि 2 से 3 लाख में बाइक चाहिए, ऊंचा मॉडल चाहिए और कम चली, साफ सुथरी, सिर्फ शौक ही पूरा करना है। तो आपके लिए है हार्ले की स्ट्रीट 750, सिर्फ 8000 किलोमीटर चली, 2017 का रजिस्ट्रेशन एंड बाइक देखेंगे आप बिल्कुल मिंट कंडीशन में, मैट ब्लैक कलर है विद प्रीमियम ईगल एग्जॉस्ट के साथ। तो बाइक में एक्सेसरी भी लगी हुई है, आपका कोई खर्चा नहीं, कंडीशन बहुत साफ है, टायर बिल्कुल नए पड़े, सिर्फ 8000 किलोमीटर चली गाड़ी है। तो जिसने भी डील ग्रैब करनी है 2,99,000 रुपये में आ सकता है। जगदम्बा सुपर बाइक पे ये बाइक अवेलेबल है जी, बिल्कुल 2,99,000 में, 2017 का रजिस्ट्रेशन, हार्ले स्ट्रीट 750।